मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हूं। कान में अगर कोई बीमारी है आपके कान में, जैसे कान से सुनाई कम देता है, कान में हर समय आवाज आती है, हम ऐसे करके आवाज आती रहती है, या कान से मवाद निकलता है, गंदगी निकलती है, कान में फोड़े फुंसी हो जाते हैं, ये सब बीमारियों के लिए गोमूत्र डालिए कान में, बिल्कुल ठीक हो जाता है। बहुत तेज दर्द हो रहा है कान में, तो एक बूंद गाय मूत्र डाल दीजिए, तुरंत दर्द बंद हो जाता है कान का। बहुत अच्छी दवा है ये कान की। देशी गाय का मूत्र है ना, ये कई बीमारियां जो ठीक करता है, इसमें से कुछ बीमारियों को याद रखें। ये जो कुमारी गाय, देशी गाय, बछड़ी का मूत्र एक एक बूंद अगर आंख में डाल दिया जाए ताजा, तो आंखों के सभी रोग ठीक करता है। आंखों में मोतियाबिंद है वो ठीक हो जाता है, आंखों में काला मोतिया है वो ठीक हो जाता है, आंखों में रेटिनल डिटैचमेंट है वो ठीक हो जाता है, आंखों में रात को दिखाई नहीं देता वो ठीक होता है, जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। कई लोगों को आंखों से दिन में दिखाई नहीं देता, डे ब्लाइंडनेस, वो ठीक होती है। कई लोगों को रंगों का अंतर पता नहीं चलता आंखों में, वो बिल्कुल ठीक होता है गोमूत्र से। दोस्तों, सबसे पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिर लाइक, कमेंट और शेयर करें। और हाँ, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करना ना भूलें।